कैसे हो दोस्तों, स्वागत है तुम्हारा मॉन्स्टर हंटर के एक और एपिसोड पे। तो यार आ चुके हैं अगले लेवल पे और देख सकते हो एडमिरल मेरे को ही बहुत ही गुस्सेल नज़रों से देख रहा है। उसका सर भी उधर ही मुड़ रहा है जिधर मैं जा रहा हूँ। तो बात कर लेते हैं इससे, देखते हैं इसके पास कौन सा नया क्वेस्ट है अपने लिए। तो एडमिरल कहता है, वेल लुक हु इज़ हियर एंड स्टिल नॉट लेट। आई लाइक पंक्चुअल हंटर्स। आई गॉट सम जूसी मॉन्स्टर्स एंड फॉर टू शेयर। You got the look of someone who knows exactly what I'm talking about. You may not know what you found, but this big news, kid. The rest of the first will want to hear this for sure. So, you get your Aptonos size butt into gear. You're coming with me. अब पता नहीं कौन सी नई भसड़ में एडमिरल अपने को फंसाने वाला है। All right, boys and girls, listen up. We got some news. Seems like our old pal Goldilocks is back. What? How many years has it been? Soon after we first got to the new world, I remember she was the one that got away. Gold Tarot, or the Mother Goddess of Gold, it's got a ring to it, huh? Although we were able to confirm her existence in the new world, we were never able to find out much about her. We just couldn't have the manpower at the time to conduct a proper investigation. Let's see now. Gold Tarot is an interesting gal. She can attract all sorts of metallic substances to her body. We tried to figure out what exactly she was covered with and the location of her nest. But with only the first round, we couldn't get the job done. Imagine that, a monster as big and shiny as her giving us the slip. Quite vexing. But with the fifth here, I'd say we have more than enough manpower to give this another shot. You are correct. However, it is puzzling that Gold Tarot has suddenly appeared once more. I summarized that with Sora Magdaro's effect on the Everstream and Zenoziva collecting all the bioenergy. The new world must be in its most active phase in its history. This may be the only time that Gold Tarot will come out of hiding. I see. And that's precisely why we need to strike while the iron's hot. Gather the fifth and assemble at the Celestial Pursuit. Listen to me. Though we don't have much info, we do not know that Gold Tarot is draped in some kind of coat rich in metallic materials. A treasure trove, if you will. That'll make multiple investigations to properly study. And we will all know the scholars want their samples. And listen up. Especially from the most important piece of Gold Tarot puzzle, her horns. Those take top priority. You got that? The second will head to the designated area immediately to prepare the cannons. First fleet, we have seen our members dwindle over the years, but we have been given another chance to shine. So let's do it. Everyone, once you're ready, get to the Celestial Pursuit. It's monster hunting time. तो यार इनकी बातों से लग रहा था कोई तो भी एक नया मॉन्स्टर मिला है जिसका नाम है कुल्फ टैरोथ, और डिस्क्रिप्शन से तो ऐसा लग रहा है कि कुल्फ टैरोथ जो है वो सोने की कोट पहन के चलता है। तो यार देखते हैं क्या है क्या नहीं। कुल्फ टैरोथ सीज, ओके। तो यार मॉन्स्टर को थोड़ा सा ग्लिम्प्स देख सकते हो किस तरीके से दिखता है, और ऐसा लग रहा है कुछ ज़्यादा ही ओवरसाइज मॉन्स्टर है। मुझे लगा ज़ेनोज़ीवा काफ़ी बड़ा है, कुल्फ टैरोथ उससे ज़्यादा बड़ा लग रहा है। खैर कोई नहीं, और देख सकते हो बहुत ही अलग किस्म के रिवॉर्ड्स मिलते हैं यहाँ पे। ठीक है, आजमा कर देख लेते हैं। बिगिन द सीज में क्लिक करूँगा मैं। द फ्यूरी ऑफ एल डोराडो, हाँ ठीक है। अभी फ़िलहाल मेरे पास चार्ज ब्लेड है तो मैं कोशिश करूँगा वही यूज़ करने की।
एडमिरल के सर के ऊपर वो मार्क पिछले एपिसोड से था और आज के टाइम एपिसोड ओपन किया, आज के टाइम वो मार्क ओपन किया, वो डायलॉग ओपन किया, तो वो सबसे पहले बुरी खबर लेके एडमिरल ही आया। वेल, कोई दिक्कत नहीं, देखते हैं कुल्फ टैरोथ का क्वेस्ट कैसा निकलता है। देख सकते हो कैनन्स वगैरह रखे हुए और कुल्फ टैरोथ इसकी खाल ही सोने की बनी हुई है। अब मुझे सोचना पड़ेगा कि इसके खाल से किस किस तरह के वेपन्स वगैरह क्राफ्ट हो सकते हैं। डिजाइन देखो यार इसका, और जिस एनवायरनमेंट में रहता है वो भी पूरा सोने से भरा हुआ है। मैं जा किधर रहा हूं? शायद उधर नहीं जाना था, मैप ब्लैक्ड आउट है, तो हो सकता है पहले मुझे कैनन्स वगैरह तक पहुंचना पड़ेगा, और वो एरिया शायद मिनी मैप में मार्क है रेड क्रॉस से, पता नहीं, मुझे पता नहीं इस चीज़ को कैसे खेलना है, तो बने रहो मेरे साथ। मुझे भी कोई आइडिया नहीं है इस चीज़ को कैसे खेले। आई होप सो। Get to a high vantage point, ठीक है? कूद क्यों नहीं पा रहा? ओके। गोल्ड हर्मिट क्रैब, सेम ड्रैगन पॉट्स है इनके पास भी। ओके, जरा देखो यार इसका डिजाइन, और इसको मैं फ्लिंच शॉट कर सकता हूं, इतने बड़े ड्रैगन को मैं फ्लिंच शॉट कर सकता हूं। नाइस। और इसका चेस्ट भी टेंडराइज हो सकता है, और देखते हैं इसके आर्म्स भी टेंडराइज हो सकते हैं। नाइस, हेड तो होना ही चाहिए। चलो कर लेते हेड को भी टेंडराइज। इसको करूं तो करूं क्या, रोकूं कैसे मैं इसको? रस्ते से हट गया। सेवेज एक्ट शुरू कर लेता हूं, इससे पहले शॉट करके देखूंगा। ये रुकने का नाम ही नहीं ले रहा, मुझे पता ही नहीं इसमें करना क्या है, ना तो मेरा वेपन, मैं इतना ज्यादा कमजोर हूं इसके सामने कि ये मेरे को इग्नोर कर रही है। और इसके अंदर से मैं घुस भी नहीं पा रहा हूं। बड़ा अजीब लेवल है यार। खैर कोई दिक्कत नहीं, आई होप वो दूसरी तरफ आई हुई होगी या नहीं, शायद नहीं। स्टिल समझ नहीं आ रहा मैं कर क्या रहा हूं। यहां पर गोल्डन गजा लकाज है जो कि और बुरा है।
यहाँ से निकल सकता हूँ? नहीं नहीं वो किस तरफ गई मुझे वो भी सब ओ यहाँ पर है। नाइस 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 से कोशिश करूंगा मैं। पूरा डैमेज सिर्फ वाइट डैमेज ही है। इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग है इसका शरीर। आई मीन होगा कैसे नहीं, पूरा सोने का ही बनाया हुआ है। शायद थोड़ा एनॉय किया मैंने इसको, फिर से टेंडराइज करूंगा। यार गजला का से नफरत है मेरे को। बुरा डैमेज था वो, हल्के से टच हो जाने पर भी। इसको मैं फिर से वॉल बैंक कर सकता हूँ क्या? लेकिन इसके लिए कुछ पत्थर चाहिए। ओके ये क्रिस्टल्स भी बहुत है। और बार वॉल में नाइस। इसको शायद वॉल बैंग ही करता रहूंगा मैं। अभी की स्ट्रैटेजी तो वही बेस्ट लग रही है मुझे। ओहो नए तरह के माइनिंग आउटक्रॉप्स तो यहाँ पर है जो पूरे ही गोल्डन है। देखते यहाँ पर क्या है, कैनन्स वगैरह है। शायद कैनन वगैरह यूज करके ही इसके ऊपर वार करना था। बुरी कोशिश। यहाँ से मैं निकल सकता हूँ शायद से। हाँ ओके तो अरीना में पहुंच चुके हैं अभी अपन। समझ नहीं आया क्या था ये या फिर करना क्या था। शायद मॉन्स्टर का इंट्रोडक्शन था और इसको लड़ सिर्फ तभी सकते। ओके एक और चीज़ मैं बता सकता हूँ यहाँ पे, क्योंकि मॉन्स्टर हंटर ऐसा गेम है जो तुमको एनकरेज करता है मल्टीप्लेयर करने के लिए। क्या होता है ना, कभी कभी यहाँ पर सीज वाले क्वेस्ट होते हैं। इसका मतलब ये है कि तुमको भी मल्टीप्लेयर लॉबी अगर ज्वाइन करते हो तो उसमें कुछ लोग मिल करके एक ही मॉन्स्टर को हंट कर रहे होते हैं। फॉर एग्जाम्पल कुल्फ टेरोथ सीज में अगर जाऊँ, ज्वाइन द सीज करूँगा, अभी कोई किसी ने पोस्ट किया नहीं है कोई भी क्वेस्ट, लेकिन अगर मैं वैसा करता हूँ तो काफ़ी सारे प्लेयर्स ऐसे होंगे जो उसी सीज को करने में लगे हुए होंगे, और अगर मैं उनको ज्वाइन करता हूँ तो उसी टाइम पे उसको इनफ डैमेज दे पाऊँगा कि एक सही टाइम के अंदर क्वेस्ट कंप्लीट कर सकूँ। तो ऐसे दो सिचुएशंस आते हैं मॉन्स्टर हंटर में, एक तो कुल्फ टारूथ का और एक और होता है
जो मास्टर रैंक में था, जिसके बारे में मैं अभी नहीं बताऊंगा क्योंकि वो स्पॉयलर्स पे आ जाएगा, बट कुल्फ टैरोथ के सीज मैंने बहुत ही रेयरली किए हैं, क्योंकि जब तक मैं वो सब कर रहा था मैं मास्टर रैंक में काफ़ी आगे पहुंच चुका था और मुझे इवेंट क्वेस्ट वगैरह के बारे में पता भी नहीं था। तो कोई दिक्कत नहीं, मुझे नहीं पता था मॉन्स्टर हंटर में दो वैसे क्वेस्ट है, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल अपना जो टारगेट था वो था, अरे टोबी कडाची या फिर वाइपर टोबी कडाची को ख़त्म करने में, क्योंकि उसके चाहिए अपने को कुछ मटेरियल्स। तो यार फिर से एनालिसिस क्रिएट्स पैरालिसिस, चलते हैं यहाँ पे फोर फ्रॉस्ट रीच पे। कोशिश करूँगा इस बार चार्ज ब्लेड ही यूज़ करूँ, क्योंकि अगर तुम्हें याद होगा लास्ट टाइम से बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था इसको मारना, टोबी कडाची को, वाइपर टोबी कडाची को। हार्वेस्ट कलेक्ट कर लेता हूँ मैं यहाँ से। और अभी मैं डाल देता हूँ हनी। और पैराश्रम, ताकि जब भी मैं नया कोई भी कैप्चर क्वेस्ट करना चाहूँ तो मेरे पास ट्रैंक बॉम्ब बनाने के लिए काफ़ी सारी चीज़ें हो। तो काफ़ी सारे मल्टीपल मैनेजमेंट करने पड़ते हैं मॉन्स्टर हंटर में, ऐसा नहीं है कि बस मैदान में कूदो, क्वेस्ट कंप्लीट करो, नया वेपन बनाओ। मॉन्स्टर की काफ़ी वीकनेसेस भी देखनी पड़ेंगी। बहुत ही वाहियात जगह पर लाकर छोड़ा है मुझे, खैर कोई दिक्कत नहीं, पी लेता हूँ मैं हॉट ड्रिंक और स्टैमिना के लिए रेशन एक खा लेता हूँ। इसको मैं वॉल बैंक, सक्सेसफुल, नाइस। शक्ल हो चुकी है टेंडराइज। थोड़ा पास लाता हूं ताकि एक और बार मैं उसको वॉल बैंक दे सकूं। ओ नाइस, पूंछ को कर लेता हूं मैं टेंडराइज, क्योंकि पूंछ इसकी वेनम ग्लैंड से भरी हुई है और इसको एक बार मैं ब्रेक कर दूं तो पूरा हंट ही आसान हो जाएगा। देख सकते हो यार बैन बेरो भी आ चुका है और ये शुरू हो गया बैन बेरो, नाइस। इनकी लड़ाई में मैं फंसना नहीं चाहूंगा तो इनको लड़ने देते हैं। लेकिन टोबी कड़ाची मेरे पर ही फोकस कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं। एंटीडोट भी नहीं है मेरे पास, ओके बैन वेरो छोड़कर जा रहा है। अगर एंटीडोट नहीं है तो बस वेट करना पड़ेगा। तो देख सकते हो यार वो क्लाउड जो है वो वेनम क्लाउड था, तो उससे अभी टोबी कडाची भी इफेक्ट होएगा। ये कैसे हुआ मुझे समझ नहीं आया, मैंने ब्लॉक करा था लेकिन कोई दिक्कत नहीं।
बहुत ही गलत तरीका था वो। ओके, बैनबेरो फिर से आ रहा है यहाँ पे। तो भी कड़ाची थक चुका है। नाइस। क्यों क्यों मेरी तरफ क्यों? ओ टोबी की तरफ था वो, कोई दिक्कत नहीं। इनके बीच में टर्फ वॉर हो जाना चाहिए। ओहो अपने अड्डे पे जा रहा है टोबी कड़ाची, और देख सकते हो यार इसका अड्डा हड्डियों से भरा हुआ है। फिर से भाग रहा है वो मेरे से। स्पॉइट से बच के रहना क्योंकि वो भी हेल्थ वगैरह ड्रेन कर सकते हैं। खैर कोई दिक्कत नहीं, चलते हैं टोबी कड़ाची के पीछे। होपफुली इस बार कुछ अच्छा डैमेज दे सके। मैंने सैवेज एक्स चार्ज तो कर लिया लेकिन टोबी कड़ाची भाग गया उसी टाइम पे, और बैनबेरो को एकदम पास ही है वो। पूंछ टूट जा प्लीज। कुछ भी नहीं हुआ, खैर कोई दिक्कत नहीं। अब अगर बैनबेरो आ चुके हैं तो मैं तो कुछ नहीं कर सकता, इन दोनों को ही लड़ने देता हूं। बियोटोडस भी इधर पे आ चुका है। अभी तक एक स्टन नहीं आया मेरे को। नफरत है मुझे बैनबेरो से, खासकर तब जब दूसरे क्वेस्ट में आ जाता है ये। इसको पास आने देता हूं। अभी तक दोनों के दोनों सिर्फ मेरे पर एग्रो है, जबकि अपने इलाके के लिए इनको लड़ना चाहिए। का नाम ही नहीं रहा, बहुत ज्यादा डिस्टेंस ले चुका हूं मैं, लेकिन फिर भी कोई फायदा नहीं। और बियोटोडस भी इधर पे है। तीन मॉन्स्टर और टारगेट अकेला मैं। मेरा भी खत्म हो चुका है, अभी लगता नहीं है बच पाऊंगा, और नहीं बच पाया। नाइस। बहुत ही बढ़िया था वो, दोनों को ही एक साथ। चलो बैनबेरो निकल चुका है,
यही टाइम है बढ़िया एलिमेंटल डिस्चार्ज। फिर से उसको वो मूव करने देते हैं। ओ नहीं करने देना चाहिए था, खैर कोई दिक्कत नहीं, उसको कर लूँगा मैं हील। और मेरे पास एंटीडोट्स भी नहीं है। होपफुली रास्ते में चलते चलते कुछ मिल जाए। आज किस्मत इतनी अच्छी लग नहीं रही है। डैमेज आज शुरू, कंटिन्यूअस डैमेज। बुरी तरीके से पीटे पड़ा हूँ मैं यहाँ पे, तो भी गड़ा जी लगता है थक चुका है। यही है टाइम एलिमेंटल डिस्चार्ज। नहीं यार हट गया, ओ गिर गया, नाइस। एक और बढ़िया, थैंक्स मेढक। फिर से बुरा हाल है मेरा, थोड़ा ही ज्यादा एक्साइट हो गया था मैं। खैर खुद को कर लेता हूँ हील। डूबी कड़ाची का एग्रो भी खत्म हो चुका है, तो हो सकता है एक और वॉल बैंक दे सकूं। नाइस, शार्पनेस की तो बैंड बच चुकी है यहां पे। चलो अच्छी बात है, लोकेशन चेंज करने वाला है ये और कमजोर भी हो चुका है, तो मैं कर सकता हूं इसको कैप्चर। ट्रैंक बॉम्ब तैयार है, शॉक ट्रैप भी तैयार है, नाइस। जो भी हो यार, बैनबेरो ने काफ़ी हेल्प करी इस पे। मुझे नहीं लगता इसको इतनी जल्दी डाउन कर पाते अगर बैनबेरो नहीं होता तो। डाल दिया ट्रैप और टोबी कड़ाची कैप्चर, नाइस। होपफुली इसका जो पैरालिसिस का जो सैक था वो मिल जाए, क्योंकि वो चीज़ मेरे को चाहिए अगला एक वेपन अनलॉक करने के लिए, जो कि है वाइपर कड़ाची लॉन्ग स्वॉर्ड। और देखकर नहीं लगता कि मुझे वो ऑर्गन मिला है, खैर कोई दिक्कत नहीं। देखते और कौन से क्वेस्ट वगैरह बचे हुए होंगे। पहला है नो टाइम फॉर नैप्स, दूसरा है प्ले बोथ एंड्स, ठीक है
तो वही ट्राई करते हैं। अरे पोस्ट एन रिक्वेस्ट असाइंड, नो टाइम फॉर नैप्स, नाइट शेड पाओलोमो, इसका नाम मुझे थोड़ा सस लग रहा है, कोरल पुके पुके रंग बिरंगा लग रहा है, चलो इसी के साथ चल के देख लेते हैं। चेंज इक्विपमेंट, लास्ट टाइम अगर याद होगा कदाची डायटो क्राफ्ट किया था मैंने, तो यही चल के देखते हैं कितना ज़्यादा पोटेंट है इसके खिलाफ। क्वेस्ट लोड हो चुका है और चल लेते हैं पुके पुके को मारने। तो काफ़ी नया किस्म का पुके पुके है ये, देखते हैं इसके पास कौन से नए शेनानिगंस है। एज यूजुअल नया मॉन्स्टर है, सबसे पहले मैं करूंगा मील। नई हैंडलर खाना बना रही है तो कटसीन में प्ले होने दूंगा। काफी अलग सा रिएक्शन है इसका पिछले वाले हैंडलर से, खैर जो भी है। स्काउट फ्लाइज सेंट उठा चुके हैं, होपफुली जल्दी ही अपने टारगेट की तरफ पहुंच जाएंगे जो कि है कोरल पुके पुके। मिल चुका है और थोड़ा सा हनी, होपफुली ऐसी चीज़ें पूरे मैप भर पे मिलनी चाहिए यार, क्योंकि इतनी जल्दी ये सब चीज़ें ख़त्म होती है अगर किसी भी नए मॉन्स्टर से मुकाबला हो तो, ना तो मूवसेट पता रहता है ना कुछ। ये कहाँ से आ गया, इसको करते हैं इग्नोर और चलते हैं आगे। और पहुंच गए, ये पुके पुके तो पुराने जहरीले वाले पुके पुके से भी खतरनाक लगता है क्योंकि पानी का इतना खतरनाक फुंवारा, इससे हिट लगे तो मैं खत्म। डिजाइन सेम है, मूव सेट अलग है। कोशिश करूंगा इसकी पूंछ काटने की सबसे पहले। पूंछ टेंडराइज कर लिया मैंने। अरे नहीं नहीं नहीं, बच गया मैं। मिस्टर नाइकॉन आ चुके हैं यहां पे। पूछ पे ही फोकस कर रहा हूं मैं। फोरसाइट कॉम्बो कंप्लीट। पैरों को भी टेंडराइज कर देता हूं। मुझे याद है मैंने इसको वॉल बैंग नहीं दिया, तो अभी मैं वही करने वाला हूं। नाइस, चलता हूं इसकी पूंछ के पास और शुरू करता हूं। बहुत ही अलग मूव था वो। नहीं नहीं नहीं, ओ वाटर ब्लाइट के साथ ऑलमोस्ट मेरी आधी लाइफ खत्म कर दी इसने। नाइस, थैंक्स बिल्ले, बढ़िया शॉट। मेरी शार्पनेस भी खत्म ही हो रही है।
पहले शार्पनेस कंप्लीट कर लेता हूँ, उसके बाद एक और हेल्म ब्रेकर मारने की कोशिश करूँगा। नाइस, फंसा दिया है मैंने इसको एक कोरल पाइप में। पूंछ मोटी हो रही है इसकी, ऐसा लग रहा है पानी का एक और फुहारा छोड़ने वाला है या फिर शायद नहीं। हेल्म ब्रेकर नहीं लगा। बहुत ही वाहियात मूव था इसकी तरफ से। कतई चीटिंग वाला। भाग के नोज डाइव कर लेता हूँ। अच्छा डॉज था वो। वाटर ब्लाइट लग चुकी थी, खा लेता हूँ मैं एक मलबेरी। कौन सी तरफ जा रहा है ये? आई गेस पीछे की तरफ। ठीक है, इसी का पीछा करना है मुझे। इससे पहले कर लेता हूँ वेपन को शार्प। कंप्लीटली हील्ड, वेपन कंप्लीटली शार्प। अब बस स्पिरिट गेज फुल करके इसको हेल्म ब्रेकर मारना है। पूंछ अभी तक कटी नहीं है। हार्ड ब्रेक तो आया मेरे को लेकिन पूंछ नहीं कटी। फिर से नहीं, रुक ही नहीं रहा यार ये। नाइस, होपफुली पूंछ में इसको एक बार अच्छा सा डैमेज दे सकूं। और क्योंकि इसकी पूंछ फुली हुई है, होपफुली इसकी पूंछ थोड़ी सी कमजोर हो, थोड़ा पार्ट ब्रेक डैमेज ज्यादा जाए इसको। पता नहीं किया अपने साथ कैसा खिलवाड़ करना चाहता है। वो एक्सपेक्ट नहीं किया था मैंने। ये मूव वो चार बार कर चुका है लेकिन हमेशा फंस जा रहा हूं मैं। मुझे लगा था हिटबॉक्स लगी जाएगा। ऑफ कोर्स मिस्टर नाइकॉन, बाकड़ बिला मेरा पत्थर के अंदर भाग रहा है। फोरसाइट इसलिए मैंने किया क्योंकि मुझे लगा ये वही मूव फिर से करने वाला है। नहीं नहीं, भाग रहा है वो फिर से। कोई नहीं, फिर से पीछा करेंगे। जब तक इसकी पूंछ नहीं कटती मुझे चैन नहीं आएगा। होपफुली मिस्टर नाइकॉन यहां पर ना आ जाए। पूंछ को एक बार फिर से टेंडराइज करना पड़ेगा ऐसा लग रहा है।
शॉट रह गया और लेकिन पाकड़ बिल्ले ने इसको कर दिया है पैरालाइज। एक और बार फिर से कोशिश करेंगे। बढ़िया बढ़िया फुरसाइट। पूछ पे नाइस। तो यार अब आ चुका है इसको गुस्सा। ये कैसे हुआ? ऐसा लग रहा है उसका एओई डैमेज है। बस हल्का सा टच। फोर साइड कॉम्बो कंप्लीट। हेल्म ब्रेकर नाकाम रहा। खैर कोई दिक्कत नहीं। फिर से नहीं, बहुत जल्दी फोरसाइट कर लिया था मैंने। और पूंछ कट चुकी है यहां पे। नाइस। अब इसके मूव्स का कोई फायदा नहीं। नाइस। दो मुंह है पिचकारी। शार्पनेस हो चुकी है खत्म। अभी तो बिल्कुल डर नहीं है इसका, क्योंकि जितने भी अभी डैमेजेस है मुझे नहीं लगता इतने खास डैमेज होंगे, क्योंकि इसका फव्वारा खत्म ही हो चुका है। लेकिन मुंह से भी फव्वारा छोड़ रहा है वो, तो फिर भी सतर्क रहना ही पड़ेगा। चलो यार शार्पन हो चुका है, स्पिरिट गेज फुल है, देते हैं इसको बड़ा है डैमेज। शक्ल पर पड़ी है हेल्प ब्रेकर। नाइस। इसको मैं कर सकता हूँ शायद वॉल बैंड। भाग रहा है ये। शायद पावलूमो के एरिया पे जाने वाला है, तो वहीं तक मैं पीछा करूंगा। लेकिन उससे पहले मैं भूल ही गया था ऑलमोस्ट, इसकी पूंछ को मैं कर लेता हूं हार्वेस्ट। नलबेरीज भी कम है तो नलबेरीज भी कर लेता हूं मैं हार्वेस्ट। ऐसी चीजें भूल जाता हूं मैं यूजुअली। और मिस्टर नाइकॉन भी अपने साथ आ चुके हैं। नाइस। एक फ्लिंच शॉट और फिर मुझे करना है इसके सर को टेंडराइज। एक और। नाइस। ऑफ कोर्स ऑफ कोर्स। फोर साइड से सीधा हेल्म ब्रेकर पर। बढ़िया फिनिशिंग। पुके पुके हो चुका है कमजोर। देखता हूं मैं कॉम्बो कंप्लीट कर पाता हूं कि नहीं। ओहो नाइस। कॉम्बो कंप्लीट। एक और हेल्म ब्रेकर की बारी। सीधा सर पे लैंड। ये कॉम्बो कंप्लीट नहीं हो पाया। खैर कोई दिक्कत नहीं, पुके पुके हो चुके हैं कमजोर।
मुझे नहीं लगता मैं इसको कैप्चर कर पाऊंगा, या शायद कर सकता हूँ। स्लीप हर्ब्स होने चाहिए मेरे पास बस। ओके, ट्रैंक बॉम्ब्स है तो एक बार मैं जाके देखूंगा अपने कैंप पे, और हो सकता है कि मेरे पास ट्रैप टूल्स हो जिससे मैं शॉक ट्रैप्स क्राफ्ट कर सकता हूँ। होपफुली होना चाहिए, और है। नाइस, तो चलते हैं पुके पुके के पास और उसको कर लेता हूँ मैं कैप्चर, क्योंकि मास्टर रैंक में आ चुका हूँ मैं और बहुत ही ज़्यादा रेयरिटी वाले मॉन्स्टर्स मिलने वाले मेरे को, तो मैं प्रायोरिटाइज़ करूँगा कि सारे मॉन्स्टर्स को मैं कैप्चर कर सकूँ उनको मारने के अलावा। अब अगर एक जगह पर एल्डर ड्रैगन्स आ गए तो वो तो अलग चीज़ है, उनको तो मारना ही पड़ेगा क्योंकि उनको कैप्चर किया नहीं जा सकता। लेकिन लेकिन जितने भी नॉर्मल मॉन्स्टर्स हैं उन सबको मैं कैप्चर करने वाला हूँ। जाने से पहले कर लेता हूँ थोड़ी हार्वेस्टिंग। मेल्स पार, ओके, कुछ तो भी नया मिला है। बैथक्लाइटोर, नाइस। बैथक्लाइट नहीं, वो कुछ तो भी और लिखा है, मैं सही से पढ़ नहीं पाया उसको। तो यार पूके पूके रेडी है, फ्रेश फॉर कैप्चर। सबसे पहले मैं डालूंगा इसके ऊपर ट्रैंक बॉम्ब और फिर डाल दूंगा ट्रैप टूल। चलो यार, ये क्वेस्ट खत्म हो गया। अब देखना है इससे रिलेटेड कोई नया वेपन या फिर कोई नया आर्मर मिलता है क्या। अभी नाइट शेड पाउलुमु बचता है जिसका नाम है नो टाइम फॉर नैप्स, बट उससे पहले जाके आते स्मिथी के पास, देखते हैं उसके पास कुछ नया हो कि नहीं। इससे पहले ये भी देख लेंगे कि अपना जो स्वॉर्ड है उसका अपग्रेड अवेलेबल है कि नहीं। तो ये था अपना स्वॉर्ड कयाटी डाइटो, और अपने को अभी भी चाहिए अल्ट्रा प्लेगिया सैक। अल्ट्रा प्लेगिया सैक, ओके, लेकिन मिल नहीं रहा वो। वाइपर कडाची को एक दो बार और मारना ही पड़ेगा उसके लिए, और कोई सलूशन लग नहीं रहा मुझे। खैर जो भी है, अल्ट्रा प्लेगिया सैक, ओके, देखते अपने पास और क्या क्या चीज़ें बचती है उससे फोर्ज करने के लिए। आर्मर में जाऊंगा, कोरल पुके पुके के आर्मर से लॉक हुए, क्रिटिकल ड्रॉ है, पावर प्रोलोंगर है, पार्ट ब्रेकर है, नाइस, आइटम प्रोलोंगर। खैर कदाची में देखूंगा तो मेरे को मिलता है ईवेड एक्सटेंडर, बुरा नहीं है, और इसमें मिलते हैं 2 points ऑफ ईवेड एक्सटेंडर। तो चलो यार इसी को ही मैं क्राफ्ट कर लेता हूँ। क्योंकि ईवेड एक्सटेंडर बहुत ही अच्छा स्किल है थोड़ा डिस्टेंस बनाने के लिए। और वाइपर कडाची में मेरे को मिलता है ईवेड विंडो, लेकिन वाइपर कडाची का अभी मैं कोई मटेरियल यूज़ नहीं करना चाहूँगा, क्योंकि उसी से मुझे नया वेपन भी बनाना है। खैर कोई दिक्कत नहीं, एक और बार तो फिर चलते हैं वाइपर कडाची को मारने। एज यूजल हाथ बैठ गया मेरा ज्वाइन पे। अगर ऐसा हो तो मैं एक बार ज्वाइन क्वेस्ट का भी तुम्हें बता देता हूँ, अगर वाइपर कराची को कोई मार रहा हो तो उसी के साथ जाकर लड़ लेंगे, लेकिन अभी कोई है नहीं, तो ज्वाइन क्वेस्ट के बारे में मैं बाद में बताऊँगा। ऑप्शन में जाऊँगा और हाँ
एनालिसिस क्रिएट्स पैरालिसिस, यही क्वेस्ट है, तो चलो यही क्वेस्ट लेकर के चलते हैं। लेकिन लेकिन इससे पहले एक और चीज़ मैं देखना चाहूँगा कि पॉइजन रेजिस्टेंस का कोई आर्मर है कि नहीं मेरे पास, क्योंकि अगर पॉइजन रेजिस्टेंस का आर्मर मिल गया तो वाइपर कटाची से लड़ना बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा। आर्मर में जाऊँगा, उसमें शॉर्ट्स में जाके स्किल्स में क्लिक करूँगा और देखूँगा पॉइजन रेजिस्टेंस पहले ही है, नाइस, और पूके पूके का है पॉइजन रेजिस्टेंस। पूके पूके हेलमेट, पूके पूके क्या कहते हैं इसको, ये एलॉय और है। ओके, तो देखता हूँ मेरे पास क्या क्या स्किल्स है। पॉइजन रेजिस्टेंस में जाऊंगा और अपने स्किल्स एक बार चेक कर लूंगा। हेलमेट में मेरे पास है 1 पॉइंट ऑफ हेल्थ बूस्ट, और वेस्ट पीस में भी है 2 पॉइंट्स ऑफ हेल्थ बूस्ट। तो ऐसा लगता नहीं है कि मैं पॉइजन रेजिस्टेंस लेके चल पाऊंगा। ये 2 पॉइंट हेल्थ बूस्ट मैं लूज करूंगा इस पे। लेकिन अगर किसी तरीके से मैं पूके पूके श्राड कलेक्ट करके लेग क्राफ्ट कर सकूं, तो मुझे 2 पॉइंट्स ऑफ पॉइजन रेजिस्टेंस वहीं पर मिल जाएंगे, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और अगर हेलमेट में मैं चेंज करूं तो आई गेस हेलमेट को मैं ट्रेड ऑफ कर सकता हूं, क्योंकि 1 पॉइंट हेल्थ बूस्ट मैं ज्वेल से भी डाल दूंगा। तो वही करते हैं, एक पूके पूके के हंट पे चलते हैं। जॉइन क्वेस्ट फिर से नहीं, मास्टर रैंक ऑप्शनल, इवेंट क्वेस्ट में भी चेक कर सकता हूं मैं पूके पूके का कुछ है कि नहीं। कराची ट्विंस ट्रबल मेकर्स नहीं, ऑप्शनल में ही जाना पड़ेगा, खैर कोई दिक्कत नहीं। तो पुके पुके रेडी है वाइल्ड स्पायर वेस्ट पे, तो चल लेते हैं इसको पेलने। क्वेस्ट लोडिंग होते टाइम देख लेता हूँ, अपने पास सारी चीजें मौजूद लग रही है, लेकिन इसके साथ ही ट्रैप टूल भी रख लेता हूँ, क्योंकि बड़ा लेवल का पुके पुके है तो मारने से बेटर है कि अगर उसको पकड़ लूँ तो काफ़ी सारे हाई रैंकिंग के क्या कहते हैं, काफ़ी सारे हाई रैंकिंग के आर्मर्स और वेपन्स वगैरह अनलॉक हो सकते हैं, जैसे कि मैंने अभी अभी दिखाया। ओके, नीचे चलते हैं। और क्योंकि नॉर्मल पुके पुके है, मुझे इसका मूवसेट थोड़े अच्छे से पता है। स्काउट फ्लाइज दिशा तो पकड़ चुकी है, लेकिन मिनी मैप में कहीं पर दिख नहीं रहा पुके पुके। और मिल चुका है पहला फुटप्रिंट, नाइस। तो यार यहाँ पर खड़ा है भूखे भूखे, सबसे पहले जाऊँगा इसको एक बॉल बैंक दूंगा एक और बार, और ये नाइस टेंडराइज वन। टेंडराइज टू फोर साइड कॉम्बो कंप्लीट। ओ, इस फोर साइड में कॉम्बो कंप्लीट नहीं हो पाया। ओहो, बैरोथ भी यहां पर आ चुका है। मुझे बैरोथ से कोई लेना देना है नहीं, तो हो इग्नोर करूंगा मैं इसे और चल लूंगा पूके पूके की तरफ। और ये है उसका अड्डा, दूसरे पंख को भी मैं कर दूंगा टेंडराइज, नाइस।
dodge. गलती से पॉइजन पे मैंने पैर रख दिया इसके. खैर कोई दिक्कत नहीं. हेल्म ब्रेकर, नाइस. बहुत ही बुरा. मेढकों की तरह या फिर कह सकते हो गिरगिट की तरह इसने जीव लंबी करी. शायद मैंने पंख काट दिया इसका एक. नाइस. पूंछ मोटी हो रही है लेकिन फोर साइड दे दूंगा मैं इसको यहीं पे. शार्पनेस भी कम है, थोड़ा डिस्टेंस लूंगा. बुरी कोशिश. बिल्ले ने कर दिया इसको अभी पैरालाइज. चलो यार, दे देते इसको हेल्म ब्रेकर दमी शक्ल पे. एक और बार. नाइस. एक और बार कॉम्बो कंप्लीट करूंगा. नाइस. टच नहीं हुआ. फिर से कोशिश. पूंछ काट दी मैंने. नाइस. बार बार बचा इससे. दहाड़ने के सही टाइम पे मैंने ईआई स्पिरिट स्लैश नहीं मारा इसलिए स्पिरिट मीटर खत्म हो गया. खैर कोई दिक्कत नहीं. तो यार दो बार मेरे को डेडली पॉइजन सैक मिल चुका है जो तुमको बता दूं पूके पूके का बहुत ही रेयर रिसोर्स है. लेकिन वाइपर टोबी कटाची का अब तक एक भी अल्ट्रा जियो जो भी कुछ भी ऑर्गन का नाम था वो अभी तक नहीं मिला. खैर वेपन को कर लेता हूँ शार्पन. और चलते हैं पूके पूके की बजाने. ये फिर से भाग रहा है मेरे से. बहुत ही अजीब एनिमल बिहेवियर है. खैर कोई दिक्कत नहीं. और मुझे ऐसा क्यों लग रहा है ये उसी लोकेशन पे जा रहा है जिस लोकेशन पे बैरोथ जा रहा है. पूरे मॉन्स्टर हंटर में जब भी किसी परिंदे को नीचे उतरना होता है, आज तक जिस भी मॉन्स्टर हंटर के सीरीज में मैंने देखा है, परिंदा हमेशा नोज डाइव करके ही नीचे उतरता है, नॉर्मली नहीं उतरता. ओह फोर साइड किया था मैंने लेकिन लगा नहीं लगता है. चढ़ जाते हैं इसके ऊपर फिर. पूंछ कट चुकी है, अब इसके सर को भी काटना है. अजीब बात है काफी जल्दी ये डाउन हो गया. फोरसाइट कॉम्बो कंप्लीट. ऑलमोस्ट बच गया मैं. ऑलमोस्ट जंप करने वाला था. खैर कोई दिक्कत नहीं.
शॉट था। नाइस, एक और बार। फोरसाइट कॉम्बो कंप्लीट। इवेट, काफी पीछे तक रीच थी उसके जीप की। हेल्म ब्रेकर की तैयारी। मुझे लगा था मैं उसको आसमान से सीधा ही नीचे गिराऊंगा। थैंक्स बिल्ले। कमजोर हो चुका है लेकिन मेरे पास ट्रैंक बॉम्ब्स नहीं है, तो मैं एक काम करता हूँ, मैं थोड़ा सा पीछे जाता हूँ और वेट करूँगा कि पुके पुके अपने घर तक चला जाए। और जैसे ही वो घर तक जाएगा, अपने नेस्ट तक जाएगा, वैसे ही मैं बाहर निकल के उसको ट्रैंक बॉम्ब से सुला दूंगा। तो चलो सबसे पहले मैं निकल लेता हूँ कैंप की तरफ, और कैंप के आसपास मेरे को ट्रैंक बॉम्ब्स वगैरह मिल सकते हैं। इस कैंप के नहीं, मेन कैप में। तो सबसे पहले तो कुछ मैं स्लीप हर्ब्स वगैरह कलेक्ट कर लूंगा, और स्लीप हर्ब के बाद मेरे को चाहिए पैराश्रूम, और उससे मैं क्राफ्ट कर सकता हूँ ट्रैंक बॉम्ब्स। कुलू यकू भी इधर पे है, बहुत सही। तो यार स्लीप हर्ब आ चुका है, ट्रैंक बॉम्ब क्राफ्ट हो चुका है, नाइस। अब देखना पुके पुके किधर पे है, पास में ही है, कोई दिक्कत नहीं, भाग कर पीछा कर सकते हैं। और दो पैराश्रूम, और दो पैराश्रूम्स, नाइस। इसलिए कहते हैं हमेशा रिसोर्स वगैरह कलेक्ट कर लेना चाहिए, क्योंकि कब कौन सा रिसोर्स कब काम आ जाए। और अगर रिसोर्स वगैरह ना हो तो ये इसी तरीके से दोबारा से कैंप में जाके फिर से कलेक्ट करते हुए आना पड़ता है। खैर, यहाँ पर डालूंगा मैं दो ट्रैंक बॉम्ब्स और एक शॉक ट्रैप। और यार फूके फूके हो चुका है कैप्चर। होपफुली अभी इसका जो आर्मर था पॉइजन रेजिस्टेंस वाला आर्मर, उसको मैं क्राफ्ट कर सकता हूँ। ड्रेन एक्सपर्ट ज्वेल, हाँ, एक नया तरह का डेकोरेशन मिला है, देखेंगे इसके क्या क्या फीचर्स है, क्या क्या खासियत है। लेकिन इससे पहले सबसे पहले मैं जाके क्राफ्ट करूंगा पुके पुके का आई गेस चेस्ट पीस मे बी। फोर्ज इक्विपमेंट आर्मर, और अभी मैं स्किल से सॉर्ट आउट करूंगा पॉइजन रेजिस्टेंस। तो मेरे को चाहिए, इससे मेरे को हेल्थ बूस्ट जा रहा है, लेकिन अगर मैं ये लूं तो स्लगर और जियोलॉजिस्ट तो चले जाएंगे, लेकिन दो और अच्छे खासे स्किल्स मिल जाएंगे। तो सबसे पहले तो मैं क्राफ्ट करूंगा लेग्स, क्योंकि देख सकते हो लेग्स में दो लेवल ऑफ पॉइजन रेजिस्टेंस मिल रहा है। तो इसको मैं कर लेता हूँ इक्विप। उसके बाद मैं क्राफ्ट करूंगा हेड। तो यार पॉइजन रेजिस्टेंस फुल हो चुका है, और अभी वाइपर कजाजी की मैं बहुत बुरी तरीके से बजाने वाला हूँ।
थोड़ा अपग्रेड भी कर सकते हैं इक्विपमेंट्स को, क्योंकि ये थोड़े से लो लेवल के इक्विपमेंट्स हैं। तो मैं जाऊँगा किस पे, पुके पुके हैट पे, और मेरे पास काफ़ी सारे आर्मर स्पीयर्स वगैरह है देख सकते हो। तो पुके पुके हैट 4 में ही मैक्स आउट हो जा रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। और इसके बाद पुके पुके का लेग पीस भी है, और मैं मैक्स अपग्रेड इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि तुम देख सकते हो इनके जो डिफेंस है वो बहुत कम है, क्योंकि इसका है 122 डिफेंस, जो कि बहुत ज़्यादा कम है। तो भी कड़ाची का हैंड पीस भी, और ओके बियोटोडस को भी अपग्रेड कर सकता हूँ मैं। शुरू से ही गेम में मैंने आर्मर स्पीयर्स वगैरह यूज़ नहीं किए थे, तो ये एकदम ही सही टाइम है आर्मर स्पीयर्स वगैरह यूज़ करने का। नाइस। तो यार आर्मर वगैरह दिख नहीं रहे, तो सबसे बेस्ट तरीका है आर्मर वगैरह दिखाने का, यहाँ पर जाओ इन्वेंटोरी में, लेयर्ड आर्मर सेटिंग्स में जाओ और लेयर आर्मर को अनइक्विप कर लो। तो बेसिकली ऐसा दिखता हूँ मैं आर्मर के साथ। खैर अब क्योंकि पॉइजन रेजिस्टेंस आ चुका है, अच्छा एक और चीज़, उससे पहले मैं डेकोरेशंस पे जाके अपनी हेल्थ बूस्ट फुल कर लेता हूँ। काफ़ी छोटे लेवल के डेकोरेशंस वगैरह है, तो हेल्थ बूस्ट अभी लेवल 2 पे है, तो लेवल 3 कर लेता हूँ मैं। और लेवल 2 डेकोरेशंस पे मेरे पास है फ्लाइट ज्वेल, जो कि ऑलरेडी इक्विप्ड है, अच्छी बात है। देखता हूँ और क्या क्या है। पॉइजन अटैक नहीं चाहिए, फुटिंग ट्रेमर रेजिस्टेंस, खैर इतनी ज्वेल्स तो काफी लग ही रहे हैं, लेकिन लेकिन कुछ और चीजें भी भरी लेते हैं। दिक्कत क्या है, डेफलॉक रेजिस्टर्स, ब्लाइट रेजिस्टेंस, ये अच्छा लग रहा है, ये भी भर लेते हैं। स्लाइडर, अफिनिटी स्लाइडिंग, ये भी अच्छी चीज़ है, वो भी भर लेता हूँ मैं। तो चलो यार अब चलेंगे वाइपर कड़ाची की बैंड बजाने। पॉइजन रेजिस्टेंस फुल है, सबसे पहले जा करके मैं खाना खाऊंगा, भले ही अभी वो मुझे पैरालाइज कर सकता हो, लेकिन उससे मेरे को ज़्यादा फर्क पड़ने वाला है नहीं, क्योंकि सबसे ज़्यादा टाइम कंज्यूम पॉइजन ही कर रहा था। इनफैक्ट हेल्थ वगैरह तो फिर भी मैनेजेबल था। तो अभी एक बार पॉइजन रेजिस्टेंस आ चुका है, तो वाइपर कदाची की तो खैर नहीं। नाइस। और अरीना भी है, अब उसके पास बच के जाने का कोई रास्ता भी नहीं है। सबसे पहले मैं पत्थर मार के इसको इस तरफ बुलाऊंगा, जैसे इस तरफ अटेंशन आता है इसका। दे मारा है मैंने दीवार पे, सर को करूंगा टेंडराइज, उसके बाद हाथों को भी, आई गेस पिछले पैर को किया मैंने इस बार। देखा दोस्तों, पॉइजन डैमेज हुआ नहीं इस बार। दूसरा फोरसाइट, 0 पॉइजन डैमेज, कोई दिक्कत नहीं। हेल्थ डैमेज हो तो चलेगा, हेल्थ रिकवर कर सकता हूं।
बुरा अटैक। फिर से नहीं। गलत जगह पर मैंने रोल किया। खैर कोई दिक्कत नहीं, सबसे पहले तो कर लेता हूँ खुद की हेल्थ रिकवरी। शायद से मैं इसको एक और वॉल बैंक दे सकता हूँ। करेक्ट। फोरसाइट टू हेल्म ब्रेकर। बढ़िया रोल। आज तो इसका सर तोड़ूंगा मैं। फोरसाइट। उसके पास भी डॉजिंग टेक्निक्स है। कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा डिस्टेंस लूंगा और कर लूंगा खुद को शार्पन। अरे ये कैसा छलांग थी भाई। डॉज रोल था। उम्मीद करता हूं बांकर विला थोड़ी देर तक संभाल सके इसको। क्यों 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 पूरे एक मैप से दूसरे मैप तक कूद कर वो आ रहा है। बहुत ही हैकिंग टेक्निक है। खैर कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि अगर तुम्हें याद होगा थोड़े पॉलिस्टार्स वगैरह कलेक्ट कर लिए थे मैंने। कोशिश करूंगा इसी से इसको डैमेज देने की। साइड कॉम्बो कंप्लीट। नाइस बढ़िया हेडशॉट। वो कॉम्बो कैसे कंप्लीट हुआ मुझे भी समझ नहीं आया। पर कड़ा जी छुप चुका है। नाइस, यही मौका है। जितना डैमेज इनपुट कर सकता हूं करूंगा। हेल्म ब्रेकर की तैयारी। हेल्म ब्रेकर लग भी गया, मुझे उम्मीद नहीं थी लगेगी। और ये थोड़ा पहले ही कर देना चाहिए था। थोड़ा लेट में करना चाहिए था। खुद ही नीचे गिरा वो। खैर कोई दिक्कत नहीं। ड्रैगनेटर तैयार है, तो ड्रैगनेटर का भरपूर फायदा उठाऊंगा मैं। थोड़ा पास आने देता हूं। तो यार देख सकते हो फुल पॉइजन रेजिस्टेंस के साथ टोबी कजाजी को मारना कितना ज्यादा आसान है। फोरसाइट। कॉम्बो कंप्लीट नहीं हो पाया। खैर कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा डिस्टेंस लूंगा मैं।
फिर से थैंक्स बिल्ले। और पत्थर गिरा सकता हूं इस टाइम पे मैं इसके ऊपर। नाइस। अरीना की बेस्ट बात यही है, यहाँ पर अलग अलग तरह के ट्रैप्स वगैरह रहते हैं जो कि मदद करते हैं अपने हंट पे। हेल्म की तैयारी। अरे यार बच गया तू भी कड़ाची। एक बार फिर से हेडशॉट। नाइस। थका हुआ है, एग्रो भी खत्म हो चुका है, कोशिश करूंगा एक बॉल बैंक लेने की। एक दो बॉल बैंक। नाइस। फोर साइड कॉम्बो कंप्लीट। नाइस। सवारी लेने की कोशिश करूंगा। मिड एयर शॉट्स लग ही नहीं रहे। एक और बार नहीं। ये एक्सपेक्ट नहीं किया था मैंने। ये इतनी लंबी छलांगे कैसी। थोड़ा पास है वाइपर। बढ़िया, इसी की तलाश थी तब से मुझे। थ्रेशोल्ड कंप्लीट नहीं हुआ था। और लॉन्ग स्वॉर्ड में एयरबोर्न अटैक करना बहुत मुश्किल हो जाता है। सबसे बेस्ट एयरबोर्न अटैक के लिए वेपन्स है हैमर, ग्रेट स्वॉर्ड और इंसेक्ट ग्लेव। तो एयरबोर्न नहीं है जैसा तुमको पता होगा, लेकिन लॉन्ग स्वॉर्ड में वही दिक्कत है कि बहुत अच्छी टाइमिंग करनी पड़ती है एक हिट भी लगने के लिए। ग्रेट स्वॉर्ड की तो अलग ही बात है। एक बार होल्ड करो कूद के बस, और गारंटी है जो अटैक मिलेगा वो एयरबोर्न अटैक मिलेगा और अच्छा खासा डैमेज आएगा उसका। हेल्म ब्रेकर की तैयारी। चलो यार टोबी कराची हो चुके हैं खत्म। प्लीज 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 इस बार मुझे अल्ट्रा ग्राफिक स्लैक मिल जाए। अल्ट्रा जो भी सैक हो उस नाम का, मुझे अच्छे से नाम याद नहीं। मॉन्स्टर लूट में ये मिला है, देखते हैं क्वेस्ट रिवॉर्ड्स में क्या मिलता है। तीस सेकेंड वेट करना पड़ेगा अभी। ट्रैप टूल्स लाना चाहिए था, लेकिन दिक्कत यही है कि अरीना में पता ही नहीं चलता कि मॉन्स्टर कब थक जाता है। एटलीस्ट मेरे को तो नहीं पता चलता मॉन्स्टर कब थकता है। तीर से निकलने वाले धुएं को देख सकते हो, ऐसा लग रहा है कि बॉम्ब का हमला हो वो। अपने को पॉइजन सैक मिला है, लेकिन अल्ट्रा प्लेगिया स्लैक, अल्ट्रा प्लेगिया सैक अब तक नहीं मिला यार। खैर जो भी है,
इसी से काम चलाना पड़ेगा। तो यार ये दो चीजें तो मिल चुकी है। अल्ट्रा प्लेगिया सैक के लिए बाद में फार्म करते हैं, लेकिन सबसे पहले चलेंगे वर्कशॉप पे। और मैं सोच रहा हूँ, क्योंकि बाकी चीज़ें तो क्राफ्ट हुई नहीं, पॉइजन रेजिस्टेंस है मेरे पास, तो क्यों ना टोबी कडाची से रिलेटेड ही कुछ चीज़ें क्राफ्ट कर लूँ। आर्मर पे जाऊँगा मैं और देखूँगा कि ईवेड विंडो सबसे ज़्यादा कहाँ पर है। तो ईवेड विंडो स्किल है, वाइपर कडाची के हेड पे है, लेकिन इससे हेल्थ बूस्ट और पॉइजन रेजिस्टेंस एक चला जाता है। हैंड पे है थोड़ा ईविड विंडो, यहाँ पे ब्लाइट रेजिस्टेंस और ईविड एक्सटेंडर चले जाते हैं। ईविड एक्सटेंडर में जाने दे सकता हूँ, लेकिन ईविड विंडो की मुझे ज़रूरत है। दो चीज़ें हैं मेरे पास, एक तो आर्म्स और एक तो लेग्स, और मैं दोनों ही ट्रेड ऑफ नहीं कर सकता। खैर कोई दिक्कत नहीं, उसको मैं करता हूँ इग्नोर। देखते हैं कुछ लो रैंक के इवेंट क्वेश्चन अनलॉक होएगी नहीं, अभी तक अनलॉक नहीं हुए। खैर कोई दिक्कत नहीं। तो यार स्टोरी का क्वेस्ट कर लेते हैं अभी, नो टाइम फॉर नैप्स। तो मास्टर रैंक असाइंड, नाइट शेड पाओलूम, देखते हैं इसके पास क्या क्या नया है। चेंज इक्विपमेंट, और इसके लिए मैं लेना चाहूँगा एज यूजुअल इंसेक्ट ग्लेव, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि नाउ अगर पाओलूमू है तो वो उड़ेगा ही उड़ेगा, उस पर कोई शक नहीं है। और अगर वो उड़ता है, डिपार्ट करने से पहले सबसे पहले मैं मील कर लेता हूँ, क्या पता क्योंकि स्टोरी क्वेस्ट है, क्वेस्ट में मुझे मील करने को ना मिले। तो कहाँ था मैं, हाँ, और अगर उड़ेगा तो फिर मुझे दिक्कत हो जाएगी, वेट करना पड़ेगा उसका नीचे ही। तो बेटर है कि मैं इंसेक्ट ग्लेव लेकर जाऊं, पावर अप कलेक्ट करूं और लगातार वार करूं उसके ऊपर। और बेस्ट बात यह है, क्योंकि मैं ऊपर रहूंगा तो उसको नीचे से वार करने के लिए, क्योंकि मैं ऊपर ही रहूंगा तो उसको नीचे तक वार करने के लिए समय नहीं रहेगा। खैर चलते हैं। The field team has already gathered tracks. Let's follow the scout flies. Scout flies already ready hai yahan pe. Apne ko bas follow karna hai. Kafi jaldi pahunch gaya aisa lag raha hai. कुछ तो भी डस्ट क्लाउड जैसा लग रहा है मेरे को, जो कि पोटेंट है बहुत ज़्यादा, और वो बेहोश कर देता है लोगों को। वो बेहोश नहीं करता, वो लोगों को सुला देता है, वो स्लीपिंग गैस है। बहुत ही अलग किस्म का जानवर है ये। खैर जानवर नहीं, टेक्निकली मॉन्स्टर है, जानवर है, मॉन्स्टर तो बस नाम के लिए है। खैर अपन है रेडी। Back with us? That's a relief. Let's continue the hunt. बटरफ्लाई को चार्ज कर लेता हूं मैं, और पाओलूम को ढूंढता हूं। और लगता है कि ये वाला जो पाओलूमू है वो मेरे पर हवा की जगह स्लीपिंग गैस डालने वाला है। सुनकर ही हंसी आ रही है मेरे को, बट सुनने में काफ़ी ख़तरनाक भी है। खैर नाइट शेड तक चलते हैं,
और फिर से मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि मेरे पास ट्रैप टूल्स नहीं है, क्योंकि ऑफ़ कोर्स मैं इसको अभी ट्रैप ही करना चाहूँगा, बट ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। सबसे पहले मैं यूज करूंगा इसको टेंडराइज। और देखो यार, वो स्लीपिंग गैस छोड़े जा रहा है, लगता है एरिया को वो इसी से भरने वाला है। बढ़िया से टेंडराइज कर लेता हूं मैं इसको। इसका स्लीपिंग गैस काफी टाइम तक ऐसा लग रहा है रुक रहा है। पैरोट भी आ चुके हैं। कोशिश करता हूँ कि सर पे जितना वार कर सकता हूँ करूँगा, क्योंकि पावलोमी की पूंछ जो है वो कटती नहीं है। तो बेस्ट तरीका है, सबसे ज़्यादा अगर उसकी हेल्थ कम करनी है तो उसको हेडशॉट पे हेडशॉट दो। और इंसेक्ट ग्लेव के साथ यार हेडशॉट मिस करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल रहता है। फॉर एग्जाम्पल की ये, अभी अभी जस्ट मैंने कहा हेडशॉट मिस करना मुश्किल होता है, सही ही कहा मैंने। अपनी बातों को अपनी बातों से पीछे नहीं हटता मैं। बार बार नहीं, एक और बार सवारी लेने की कोशिश करूंगा। बढ़िया डॉच रोल, बहुत ही सही टाइम पे वो हट गया मेरे रास्ते से। बहुत ही बुरा रोल, स्टन हो चुका हूं मैं और स्टन का फायदा उठा लिया इसने। और थोड़ी सी टेंडराइजेशन की जरूरत है। पूछ हो चुकी है टेंडराइज, नाइस। हेडशॉट था वो, और टेंडराइज, नाइस। सर को भी कर देता हूं। टेंडराइज मिस हो गया, बट कोई दिक्कत नहीं। शार्पनेस भी कम हो चुकी है। तो यार इस गेम में एक और चीज है शार्पनेस वगैरह को अच्छे से बढ़ा के रखने का, तो उसके बारे में तुम्हें बाद में बताऊंगा, क्योंकि अभी तो क्वेस्ट में हूँ। और वो तरीका है कुछ चीज़ें कलेक्ट करके एक ही बार में शार्पनेस बढ़ाने का, क्योंकि ऑलरेडी मैंने शायद बताया था कि एक स्किल है, एक आर्मर स्किल है जिससे शार्पनेस सिर्फ एक ही स्क्रैच में बढ़ जाता है, चार बार घिसना नहीं पड़ता है।
गलत टाइम पे, गलत पार्ट पे मैं चढ़ गया था। शायद एक बार फिर से मैं इसके ऊपर क्लाइम कर सकता हूँ या फिर नहीं। बार बार बचा उसके स्लीपिंग से। एक और सवारी लेने की कोशिश और सक्सेसफुल। एकदम वो अपने स्लीपिंग गैस के ऊपर ही खड़ा है। अगर मैं इधर से नीचे गिरा तो मैं तो सो जाऊंगा, लेकिन वो नहीं सोएगा। और जिसका डर था वही होने वाला है। खैर कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा दूर गिरा हूँ तो भी बहुत ही अच्छी बात है। देखा इन लोगों को, फिर से पैरालाइज। बहुत ही बुरा अटैक था। बहुत ही अच्छा अटैक, हेडशॉट। बैरोस भी आ चुका है इधर पे, थोड़ा डिस्टेंस लूंगा मैं। कि बैरोस से मैं फालतू में पंगे नहीं लेना चाहता। हेडशॉट था वो। फिर से चुस्ती चढ़ी इसको और फिर से मैंने इसकी चुस्ती हटा दी। तीन बार सवार हो चुका हूं इस पे। इंसेक्ट ग्लिफ की यही सबसे बेस्ट चीज लगती है मेरे को। कोई भी अगर एकदम ऊपर खड़ा हो, कोई भी अगर उड़ता हुआ परिंदा हो, तो उसके ऊपर लगातार अटैक करो और उसके ऊपर चढ़ जाओ, और जैसे ही चढ़ जाते हो उसको उसकी औकात दिखाओ। मेरा मतलब है उसको नीचे गिराओ, उसके पंख काट दो। नाइस, हेड को कर दूंगा टेंडराइज। इनका जला खास से मुझे नफरत है यार, आधी फाइट तो यही खा जाते हैं। तो स्टोन को नहीं लूंगा मैं अभी मॉन्स्टर के ड्रॉप्स को ही लूंगा, क्योंकि इनसे जो है किंसेक्ट थोड़ी ज़्यादा देर तक चार्ज रहता है। और ऐसा क्यों लग रहा है पियर्सिंग पॉट से किंसेक्ट चार्ज नहीं हो रहा। खैर कोई दिक्कत नहीं, चलते हैं नाइट शेड के पास। अपने पावर अप भी ख़त्म ही होने वाले हैं। पावर अप्स ख़त्म और मैं पानी में हूँ, ज़्यादा कुछ कर नहीं सकता मैं। बुरा आइडिया था। सारे पावर अप्स कर चुका हूँ कलेक्ट। हेडशॉट। ओके, विंड प्रेशर से थोड़ा सा असर हुआ। नादान परिंदे नीचे आ जा। रुकना नहीं है।
दो तरफ। एक और बार सवारी, लेकिन इस बार मुझे सवारी लेनी नहीं थी, मुझे वेट करना चाहिए था कि उसका सर कब फुले, ताकि थ्रेशोल्ड अभी थोड़ा सा और बढ़ जाएगा मुझे ऐसा लग रहा है। खैर कोई दिक्कत नहीं, एक और बार, नाइस। थैंक्स बिल्ले। अच्छी बात है वो थोड़ा और दूर चला गया, क्योंकि मेरी शार्पनेस खत्म हो चुकी थी। देख सकते हो नाइट शीट पावलुमू का एक एकदम ही नया मटेरियल मिला है। और इसी बीच मैं यहाँ से थोड़ा स्लीप हर्ब वगैरह भी कलेक्ट कर लेता हूँ, ताकि ट्रैंक बॉम्ब वगैरह बन जाए। फुटप्रिंट मिला, सीरियसली 4 ट्रैंक बॉम्ब्स, नाइस। अब 8 भी दिला दो, 6। खैर कोई दिक्कत नहीं, करीब ही है पावलुमू ऐसा लग रहा है। हंट थोड़ा लंबा है, लेकिन उसी तरीके से मुश्किल भी है। उसके अटैक्स को मैक्सिमम टाइम बचने के लिए। वैसे कहूँ तो हंट इतना ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है। वाइपर 2 भी कटाची से तो थोड़ा सा आसान है। लास्ट पावर अप नहीं मिल रहा मेरे को यार। नाइस, यही टाइम है उसको एयरबॉर्न डैमेज देने का। काफी डिस्टेंस था। एक और बार, ये कैसा बलून जानवर जैसा बिहेव कर रहा है। अरे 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 नहीं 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 नहीं, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था वो ऐसा कोई मूव होगा उसका। और अगर वो ऐसे मूव्स लगा रहा है तो चांसेस है फाइट जल्दी ही खत्म होने वाली है। उसके ऊपर जाने से पहले मैंने फिर से उसके ऊपर सवारी कर ली। कभी कभी मन करता है इंसेक्ट ग्लेव को ही अपना प्राइमरी वेपन बना लो, लेकिन उसमें दिक्कत यह है कि मैक्सिमम मॉन्स्टर जो है वो हवा में उड़ते नहीं है। यार ये हो चुका है खत्म ऑलमोस्ट। नाइस, तो यार पावलुमू हो चुका है कमजोर। उसी टाइम पे मैं अपने कैंप में जाऊंगा और कैंप से एक ट्रैप टूल उठा लूँगा और उसके बाद पावलुमू को कर लूँगा कैप्चर। आइटम बॉक्स मैनेज, बस एक ट्रैप टूल, नाइस।
देखता हूँ आसपास कोई कैंप होगा क्या। सबसे नज़दीकी तो यही कैंप लग रहा है, या शायद नहीं, शायद नहीं। खैर चल के ही चल लेते हैं। ट्रैंक बॉम्ब रेडी है, ट्रैप टूल रेडी है, अब बचता है बस इसको कैप्चर करना। बहुत ही कन्वीनियंट से प्लेसेस में वो बेले अटकी हुई थी, पानी में रफ्तार कम किए बिना वहां पर हैंग होते होते आगे निकल लो। खैर, और मुझे ऐसा लग रहा है कि पावलुमू का स्लीपिंग एरिया जो है वो पूके पूके के स्लीपिंग एरिया जैसा ही है, आई मीन वही है एग्जैक्टली। तो चलो यार, ट्रैंक बॉम्ब, दो ट्रैंक बॉम्ब फेंका इसके ऊपर और बिठा दिया ट्रैप टूल, और नाइट शेड हो चुका है कैप्चर। नाइस, डेटा कंपाइल्ड, मिशन कंप्लीट। काफी लंबा हंट था यार वो, लेकिन काफी मजेदार भी था। उसके लास्ट के कुछ मूव्स जो है वो देखने लायक थे। खैर इसी के साथ टॉर्पोर सैक, नाइस। देखते इसमें जेमस्टोन कौन सा मिलता है। हार्ड मियाउस्टर ज्वेल है, बेकार ही है। खैर कोई दिक्कत नहीं यार, क्वेस्ट मजेदार था। दो स्टोरी क्वेस्ट कंप्लीट हो चुके हैं, अब शायद स्टोरी थोड़ी सी और आगे बढ़ेगी नेक्स्ट टाइम से। गुड वर्क आउट देयर। ऑलराइट, कमांडर कहते हैं, नाइस वर्क ऑन द सब स्पीशीज, यू वर्क फास्ट। नाउ इट्स आवर टर्न टू एनालाइज व्हाट यू फाउंड। स्प्लेंडिड जॉब। एनीवे, लुक लाइक दिस चैप्टर ऑफ आवर इन्वेस्टिगेशन इज ओवर। वी हैव यू टू थैंक फॉर दैट, बट That doesn't mean you get to sit around with your feet up. We received word from Celiana that they've had a series of Baryot sightings in the Hoarfrost Reach. that got your attention. Anyway, rest up, then head over once you're ready. तो यार, as usual, नया monster आ चुका है, और इस monster की पहली sighting अपने को देखने को मिली थी, जिसका नाम था Baryot। सेबर टूथ टाइगर की तरह था। तो यार उस हंट के लिए तुम्हें करना पड़ेगा अगले एपिसोड का वेट। तो यार आज के एपिसोड के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ तुमको आज का वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, कमेंट में बताओ कि आज के दो नए मॉन्स्टर तुमको कैसे लगे, इंसेक्ट लेव स्ट्रैटेजी कैसी लगी। और यार मैं तुमको मिलता हूँ मॉन्स्टर हंटर के अगले एपिसोड पे। अलविदा।